बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सेहत सलीम दवाख़ाना की तरफ से तिब्बी मालूमात और मुफीद मशवरे पहुँचाने के लिए हम आपके लिए हाज़िर खिदमत हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ये सेहत आमा की मुफीद मालूमात आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। आज के हमारा टॉपिक नज़ला ज़ुकाम के बारे में है, जिसे हम मामूली मर्ज़ समझते हैं। नज़ले का माना ये है कि जब इंसानी दिमाग का फुजला नाक के रास्ते बहना शुरू हो जाता है तो इसे ज़ुकाम कहते हैं, और इसी तरह जब ये गले में गिरता है तो इसे हम नज़ला कहते हैं, केरा कहते हैं। इसके असबाब क्या हैं? ये दो किस्म का होता है, एक नज़ला हार, एक बारद, यानी सर्दी का नज़ला और गर्मी का नज़ला। सर्दी के नज़ले के असबाब ये हैं: सर्द चीज़ें खाना, ठंडे पानी से नहाना और बदलता हुआ मौसम। अब होता ये है कि जो ही नज़ला शुरू होता है तो उसमें गर्म चीज़ें बग़ैर तशख़ीस के देना शुरू कर देते हैं या हम इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। ये रॉन्ग प्रैक्टिस है। पहले ये सोचना चाहिए कि ये नज़ला गर्मी का है या सर्दी का है, फिर तशख़ीस के बाद उसके मुताबिक उसका इलाज दें। और इसे मामूली भी नहीं समझना चाहिए, क्योंकि अगर ये बिगड़ जाता है तो सरसाम हो जाता है, हमेशा के लिए सर दर्द रहना शुरू हो जाता है, नुज़ूलुल मा यानी आँखों से पानी बहना शुरू हो जाता है, तब तक टीबी का मर्ज़ लाहक हो जाता है और नमूनिया हो जाता है। तो पहले हम आपके सामने सर्दी के नज़ले का इलाज बयान करेंगे। आप दारचीनी ले लें, सूंड ले लें, बड़ी इलायची का दाना ले लें, और ये बराबर वज़न पंसार आइटम्स हैं और सब लोग इससे वाकिफ़ हैं, अमूमन घरों में इस्तेमाल होती रहती हैं। इनको बारीक पीस कर पाउडर बना लें। 4 रत्ती यानी छोटे चने के बराबर एक एक गोली सुबह दोपहर शाम पानी से दें या दूध पत्ती के साथ दें। इंशाअल्लाह ताला ये सर्दी का नज़ला ज़ुकाम ये फौरी तौर पर ठीक हो जाएगा। अब गर्मी का नज़ला, जिसे नज़ला हार कहते हैं, उसका इलाज ये है कि मगज़ बादाम 7 अदद लें, खशखाश ये 5 ग्राम यानी निसफ तोला लें, और छोटी इलायची ये 5 अदद लें, मिर्च स्याह 10 अदद लें और इसे पानी में भिगो दें और फिर घोंट कर जैसे सरदाई बनाते हैं, सरदाई बनाकर हस्बे ज़रूरत मिश्री मिलाकर सुबह शाम एक एक गिलास दे दें। इंशाअल्लाह ताला जिगर की गर्मी से होने वाला नज़ला हार ये ख़त्म हो जाएगा। इसके साथ आप पंसार आइटम से तिर्याके नज़ला हार, ये एक माजून है, ये भी दे सकते हैं। अल्लाह ताला हम सबको बीमारियों से महफूज फरमाए। थैंक यू वेरी मच।